एक दो स्क्वाड और एक ट्रियो। Hey, hello guys. Welcome to my channel RNT Venom. RNT is my clan's name and Venom is my in-game name. So here we are landing at Poaching Key as you have all seen. There are already 4 to 5 squad coming with us. So I'm just checking where all the people are landing. Ignore my friends' voices in the game. Sometime they just gossip anything nonsense. Okay, enjoy the video. Enemies ahead! जब चारों साथ में दिखाई पड़े बट बंदा वो अलग अलग स्क्वाड पिस्टल मार रहा है पिस्टल आराम से मैंने अकेले कहीं नहीं है दो नॉक यहाँ Enemies चलो ahead! दो नॉक है यहाँ चलो Enemies ahead! पहले वहां चल नो ग्रेनेड प्लीज यही है बनता है रुक बेरम फर्स्ट एड मार रहा हूँ मैं। एक मिनट। डेड ऑल डेड ब्रो इस टाइम मत था नेड पीछे गाड़ी आई थी इधर बॉट दिखा मुझे कहाँ पे? फैंटम हंटर सेट ब्रोकन आ रहा है इधर को पार करा विजार्ड उसी को ही मारा ऑलराइट अबे ओपी। नाइस लास्ट बट नॉट द लीस्ट। बहुत लो यार मेरे को मारने देना यार विजार्ड इधर है। अलग पता लगेगा तुम्हें और कुछ भी बोला सोल ने सबको ये दिया, मतलब क्या बोलते हैं, सेमीज में देख कैसा खेलिया, अब भी देख कैसा खेलिया। देख ना किल का एक पॉइंट रखा है नूब लोग ने Flank आईएनडी left. वाले कैंप पे वेनम क्या करा ये मैं ये देख रहा हूँ उन लोग खाए क्यों नहीं हमें ओपी। मैं कसम से भी ये देख रहा हूँ उन लोग खाए क्यों नहीं हमें देख होल्ड कर अबे यार ये क्या है?
After that car stopped, I already know that they will be गैस कैन taking मारे बंटा TPP गैस कैन somewhere मारा behind that cemetery. वी डोंट गो That's एनीवेयर why I threw गाड़ी some आई nades there. But unfortunately, no one got knocked. आ गए ऐसी कोई भी जगह पे मत रहना जहाँ ग्रेनेड से नॉक हो वो उन लोग रश करेंगे As nothing was happening from here, I thought I should go from रुके है ना behind. पक्का So I flanked from the left side. I knew someone would be there taking TPP. That's why I don't want to take a risk. कितने So सारे I threw ग्रेनेड in वेस्ट a मुझे smoke लग रहा है grenade, उन लोग रुके भी नहीं and then now ना I'm ना going to रुके rush रुके directली. आई डिसएग्री बड़ी बहुत दूर रोकी है उन लोग ने गाड़ी अबे अब भी आई गाड़ी और है। उन लोग का फाइट हुआ। नहीं नहीं उन लोग मर गए पीछे से और एक गाड़ी ओपी रेड क्या कॉल सारे किल क्या ये स्नाइपर का एक्सटेंडेड उठा ले नहीं ये ना हो मेरे पे ये ना हो मेरे पे Enemies ahead! किधर बनता है हर दिया इतनी देर कौन वेट करता है भाई So here we won the chicken dinner, and I got the MVP title. एक पानी में तैर के Thank निकल you guys जाएगा for watching the video. If you like it, गुड share गेम it and वो तो subscribe. पागल को I'll दिख ही be नहीं रहा uploading पानी new से ऊपर videos आया वो soon. Thanks for watching. बिना ईयरफोन के खेलता भाई ये अबे नहीं बे खराब हो गया हाँ एमवीपी गलत बंदे को देते हैं किसको मिला